हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कुकिंग टाइम। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं अदरक की बर्फ़ी की रेसिपी। ये बर्फ़ी अगर आप ठंड में खाएंगे तो आपके पास सर्दी जुकाम कुछ भी नहीं आएगा। तो ये रेसिपी आप घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए हम अदरक की बर्फ़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। अदरक की बर्फ़ी बनाने के लिए हमने ये 50 ग्राम अदरक ले ली है और 100 ग्राम तक हमारा ये गुड़ है। आप चाहें तो गुड़ की मात्रा थोड़ा बढ़ा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम अदरक के छोटे छोटे पीस काट लेंगे। तो देखिए अदरक के मैंने छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। अब इसको हम मिक्सी में डालकर पीस लेंगे। तो देखिए हमने अदरक को पीस लिया है। इसमें हमने थोड़ा पानी भी डाला था। अब चलिए हम गैस पे कढ़ाई रखेंगे घी डालकर। अब इसमें हम 2 चम्मच घी डालेंगे। घी हमारा मेल्ट हो गया। अब इसमें हमने अदरक का जो पेस्ट बनाया उसको डाल देंगे। दोस्तों देखिए हमारी अदरक अच्छे से भुन गई है। इसने घी छोड़ दिया है। अब इसको हम निकाल लेंगे। इसी कढ़ाई में हम ये गुड़ डाल देंगे। आधा कप से कम पानी डाल देंगे और इसको हम अच्छे से गलाएंगे और फिर एक तार की चाशनी बना लेंगे। फ्रेंड्स देखिए हमारा गुड़ पककर तैयार है अच्छे से। इसमें एक तार की चाशनी बनने लगी है। अब हम इसमें अदरक का वो पेस्ट डाल देंगे। तो देखिए हमारा गुड़ और अदरक आपस में अच्छे से मिल गया है। अब इसमें हम काली मिर्च और दालचीनी का थोड़ा सा पाउडर डाल देंगे। हमारे पास ये थोड़ी सी सूखी मेवा है, इसको हम डाल देंगे। ये देखिए हमने थोड़ी सी घिसी हुई गरी ले ली है, इसको इसमें हम डाल देंगे। ये हमारे पास थोड़ा सा किशमिश और मखाना है, उसको भी इसी में डाल देंगे हम। तो देखिए ये हमारा बर्फी जमाने के लिए तैयार हो गया है। अब इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए हमने ये सारा मिश्रण इस प्लेट में निकाल लिया है। अब इसको हम इसमें फैला देंगे अच्छे से जमाने के लिए। अब इसमें हम ऊपर से थोड़ी सी मेवा डाल देंगे। हमारे पास थोड़ी सी गरी है और बादाम है, इसको हम डाल देंगे। आप चाहें तो अपने पसंद अनुसार डाल सकते हैं। तो दोस्तों देखिए ये हमारी बर्फी जम गई है। अब इसको हम काट लेंगे। दोस्तों हमने इसके बहुत छोटे छोटे पीस काटे हैं। आप अपने हिसाब से साइज का बड़ा या छोटा कर सकते हैं। तो चलिए हम पीस निकाल लेते हैं।